हेलो फ्रेंड्स, दिस इज रोशन एंड यू आर वाचिंग रोशन टेक्स हिंदी यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आप सभी को 2022 के नए साल की काफ़ी सारी शुभकामनाएं हैं मेरी तरफ से। और दोस्तों, आपकी इस साल काफ़ी सारी इच्छाएं पूरी होंगी। जो भी आपने गोल सेट किए हैं वो डेफिनेटली पूरे होने वाले हैं। तो दोस्तों, अभी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ये जो 2022 का नया साल शुरू हुआ है, तो इस साल आपको कौन से साउंड बार बाय करने चाहिए, तो वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, मेरे लिस्ट में 10 बेस्ट साउंड बार्स है जिन पे काफ़ी अच्छा प्राइस ड्रॉप देखने को मिलता है। अगर आप इन साउंड बार्स को 2022 में बाय करते हो तो डेफिनेटली आपको काफ़ी अच्छा प्राइस ड्रॉप देखने को मिलेगा। जब फ्लिपकार्ट का नेक्स्ट सेल आएगा तब आपको काफ़ी अच्छा प्राइस ड्रॉप देखने को मिलने वाला है। तो अभी हम इस वीडियो में 10 बेस्ट साउंड बार्स के बारे में आपको बताने वाला हूँ, इंक्लूडिंग प्राइस भी होगा। एक्चुअल प्राइस क्या है और सेल के दौरान ये साउंड बार्स कितने प्राइस में देखने को मिलते हैं, वो सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में अभी बताने वाला हूँ। पहला साउंड बार है जेब्रॉनिक्स 9000 प्रो डॉल्बी डिजिटल साउंड बार। इसमें आपको 120 वाट आरएमएस का पावर आउटपुट मिलता है। 2.1 चैनल सेटअप वाला ये साउंड बार है। तो दोस्तों, ये साउंड बार डॉल्बी डिजिटल को सपोर्ट करता है, तो यहाँ पे आपको साउंड क्वालिटी अच्छी सुनने को मिलती है। तो दोस्तों, हमने इसका रिव्यू किया है। अगर आपने उस रिव्यू को अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ आप उसको अभी देखो, क्योंकि हमने उसको अनबॉक्सिंग भी किया है और उसका एक साउंड टेस्ट वीडियो भी हमने हमारे इस चैनल पे अपलोड किया है। ओके, तो दोस्तों, इसका एक्चुअल प्राइस है 10,900 रुपीज़। अगर आप इसको सेल के दौरान बाय करते हो तो ये साउंड बार आपको 7,500 से लेकर के 8,500 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। हमारे लिस्ट का जो सेकेंड नंबर का साउंड बार है बोट अवांटे बार 3100D 260 वाट ब्लूटूथ साउंड बार। तो दोस्तों, ये एक डॉल्बी डिजिटल साउंड बार है। इसमें आपको 5.1 चैनल का सेटअप मिलता है, यानी दोस्तों इसमें आपको 5 स्पीकर और एक सबवूफर देखने को मिलता है। ओके, तो दोस्तों, इसका एक्चुअल प्राइस है 13,849 रुपीज़। अगर आप इसको फ्लिपकार्ट के सेल में बाय करते हो तो ये साउंड बार आपको 9,000 से लेकर के 10,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। थर्ड नंबर का साउंड बार है बोट अवांटे बार 2160 वाट ब्लूटूथ साउंड बार। तो दोस्तों, इस साउंड बार में आपको डेडिकेटेड सबवूफर देखने को मिलता है, एक वायरलेस सबवूफर देखने को मिलता है, और इसमें आपको 160 वाट आरएमएस का पावर आउटपुट है। ये एक नॉर्मल साउंड बार है, इसमें आपको डॉल्बी डिजिटल का सपोर्ट नहीं मिलता है। 2.1 चैनल सेटअप के साथ आता है। एक साउंड बार है और एक डेडिकेटेड सबवूफर है जो वायरलेस है। ब्लूटूथ का वर्जन 5.1 है। प्राइस की बात करते हैं तो इसका प्राइस है 9,886। अभी इसका प्राइस चल रहा है। अगर आप इसको फ्लिपकार्ट के सेल में बाय करते हो तो यह साउंड बार आपको सिर्फ और सिर्फ 7,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। फोर्थ नंबर का साउंड बार है बोट अवांटे बार 1600D डॉल्बी डिजिटल 120 वाट साउंड बार। इसमें आपको 2.1 चैनल्स का सेटअप मिलता है और बोट ने इस साउंड बार को अभी लॉन्च किया है। तो ये एक नया साउंड बार है, नया लॉन्चेड साउंड बार है बोट की तरफ से। इसमें आपको 120 वाट आरएमएस का पावर आउटपुट देखने को मिलता है। ये एक वायर्ड साउंड बार है। इसमें आपको वायर्ड सबवूफर देखने को मिलता है। प्राइस की बात करते हैं तो 11,000 अभी इसका प्राइस चल रहा है। अगर आप इसको सेल में बाय करते हो तो यह साउंड बार आपको 10,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। फिफ्थ नंबर का साउंड बार है सैमसंग HWT42E 150 वाट डॉल्बी डिजिटल साउंड बार। इसमें आपको 2.1 चैनल का सेटअप मिलता है। ये एक डॉल्बी डिजिटल साउंड बार है। प्राइस की बात करते हैं तो 8,500 अभी इसका प्राइस चल रहा है। अगर आप इसको सेल में बाय करते हो तो यह साउंड बार आपको सिर्फ और सिर्फ 6,000 to 7,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। बट दोस्तों, इस साउंड बार का एक बड़ा कॉन है और वो ये है कि इसमें आपको ऑक्स का पोर्ट नहीं मिलता है और HDMI का भी पोर्ट देखने को नहीं मिलता है। अगर आपके डिवाइस में ऑप्टिकल का इनपुट है तो डेफिनेटली आप इसको उसके साथ कनेक्ट कर सकते हो ऑप्टिकल के वायर के थ्रू। नेक्स्ट नंबर का साउंड बार है जेब्रॉनिक्स जेब जूक बार 9400 प्रो 525 वाट डॉल्बी डिजिटल साउंड बार। इसमें आपको 5.1 चैनल का सेटअप मिलता है। 525 वाट का टोटल आरएमएस मिलता है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको पावर काफ़ी ज़्यादा मिलता है। ब्लूटूथ का वर्जन 5.1 है। प्राइस की बात करते हैं तो 15,804 इसका प्राइस चल रहा है। अगर आप इसको सेल में बाय करते हो तो यह साउंड बार आपको सिर्फ और सिर्फ 10 से लेकर के 11,000 के प्राइस रेंज में देखने को
मिल जाता है। जो 7 नंबर का साउंड बार है सोनी HTS20R 5.1 चैनल डॉल्बी डिजिटल साउंड बार। इसमें आपको 400 वाट RMS का पावर आउटपुट मिलता है। ब्लूटूथ का वर्जन 5.1 है। अगर आपको मूवी वॉचिंग के लिए साउंड बार बाय करना है तो डेफिनेटली आप इसको बाय कर सकते हो। 5.1 चैनल का सेटअप है, 5 स्पीकर और एक सबवूफर मिलता है। प्राइस की बात करते हैं तो 19,490 इसका प्राइस चल रहा है। अगर आप इसको सेल में बाय करते हो तो यह साउंड बार आपको सिर्फ और सिर्फ 14,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। 8 नंबर का साउंड बार है मोटरोला MP साउंड X 160 वाट 2.1 चैनल डॉल्बी डिजिटल साउंड बार। इसमें आपको एक डेडिकेटेड वायरलेस सबवूफर मिलता है और एक डेडिकेटेड साउंड बार देखने को मिलता है, यानी 2.1 चैनल का सेटअप है। ब्लूटूथ का वर्जन 5.1 देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पे आपको सारे पोर्ट्स देखने को मिल ही जाते हैं। कॉमन से पोर्ट है, HDMI ARC ऑप्टिकल USB ऑक्स सब कुछ देखने को मिलता है। प्राइस की बात करते हैं तो 11,000 अभी इसका प्राइस चल रहा है। अगर आप इसको सेल में बाय करते हो तो यह साउंड बार आपको सिर्फ और सिर्फ 8,500 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। 9th नंबर का साउंड बार है जेब्रॉनिक जेब 9200 प्रो वायरलेस। इसमें आपको वायरलेस सबवूफर देखने को मिलता है। ये साउंड बार डॉल्बी डिजिटल को सपोर्ट करता है। 160 वाट RMS का टोटल पावर आउटपुट है। प्राइस की बात करते हैं तो 12,000 अभी इसका प्राइस चल रहा है। सेल के दौरान ये साउंड बार आपको सिर्फ और सिर्फ 10,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिलता है, 10,000 रुपीज। 10th नंबर का साउंड बार है पोल्क ऑडियो सिग्ना S2। अगर आपको एक प्रीमियम साउंड बार बाय करना है और अगर आपका बजट है 10 to 15,000 रुपीज, तब आपको यह साउंड बार डेफिनेटली बाय करना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको एक साउंड बार मिलता है और एक डेडिकेटेड वायरलेस सबवूफर मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको साइज काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट देखने को मिलता है। कॉम्पैक्ट साइज का ये साउंड बार है। यह साउंड बार डॉल्बी डिजिटल को सपोर्ट करता है। 120 वाट RMS का टोटल पावर आउटपुट है। प्राइस की बात करते हैं तो अभी इसका प्राइस चल रहा है 20,000 रुपीज़। बट दोस्तों अगर आप इसको फ्लिपकार्ट के सेल में बाय करते हो तो दोस्तों यह साउंड बार आपको सिर्फ और सिर्फ 11,000 से लेकर के 14,000 के प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। ये थे हमारे लिस्ट के 10 बेस्ट साउंड बार्स जो आपको 2022 के इस नए साल में डेफिनेटली बाय करने चाहिए, क्योंकि इन साउंड बार्स पे आपको काफ़ी अच्छा प्राइस ड्रॉप देखने को मिलने वाला है। अगर आप इनको फ्लिपकार्ट के जो सेल्स आते हैं, फ्लिपकार्ट का बिग सेविंग डेज, फ्लिपकार्ट का बिग बिलियन डेज जो सेल आते हैं ना, तब आपको ये साउंड बार डेफिनेटली बाय करने चाहिए, क्योंकि वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा प्राइस ड्रॉप देखने को मिलने वाला है और बैंक ऑफर्स भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलने वाले हैं। ओके, आशा करता हूँ आपको ये हमारी वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दो। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर दो। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।